अस्सलाम वालेकुम। सियाल विजन की तरफ से माहर वकास आपकी खिदमत में एक न्यू व्लॉग के साथ। माशाल्लाह जी, आज दिखाने लगा हूँ आपको बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही लाजवाब शौक चप कलियारों का और खालों का भी। बादशाह हैं लाल खालों के भी, और भातिये डबल रंग है, भातिये ऐसे वीआईपी भातिये कि आपने अपनी पूरी लाइफ में ऐसे भातिये नहीं देखे होंगे। और ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। जो व्यू करते हैं उन सब का भी बहुत शुक्रिया। और अगर वो सब्सक्राइब कर देंगे मेरे चैनल को तो बहुत बहुत शुक्रिया होगा उन सब भाइयों का। और जो मेरे व्लॉग पसंद करते हैं कमेंट्स में ज़रूर बताया करें कि कैसा व्लॉग लगा है, और कहाँ से मेरी वीडियो देखते हैं वो भी कमेंट्स में बताया करें। आप सब भाइयों की सपोर्ट की ज़रूरत है, ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहें। चलते हैं जी अपने व्लॉग में। आपको शौक करवाता हूँ एक एक कबूतर का। आइए जी, ये माशाल्लाह शौक करें जी पिशौरी का। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। अरे वाह, इधर तो बच्चा निकला हुआ है लाल खालों का, नायाब लाल खाल है माशाल्लाह। ये है खूबसूरत शौक। शौक कैसा दिखा रहा हूँ आपको, कमेंट्स में बताते जाया करें। ओए होए होए, बेचारे का हाल देखो क्या हो गया है यार इसका। ओह माय गॉड, मच्छरों ने बहुत ही बुरा हाल किया हुआ है मेरे पिजन का। कितना खूबसूरत पट्टा है माशाल्लाह। ओए होए, पीछे वाले का भी यही हाल किया हुआ है। मच्छरों भाग जाओ, इतनी गर्मी है, बंदा खड़ा नहीं हो पा रहा और तुम मेरे बच्चों पर अटैक कर रहे हो। कुछ तो ख्याल करो। ये माशाल्लाह रेशम परे, ये देखें जी, ये है रेशम परे पारे। बहुत ही अफसोस हुआ। अरे बाबा इधर देखो रे बाबा, कैसा है रे बाबा। ये शौक करें माशाल्लाह, कैसा खूबसूरत शौक है। अरे वाह जी वाह, झंडा दे दिए मेरे वाह शुगलू ने, क्या बात है जी। पमोज ही चेक करें जी। अरे वाह बाबा वाह। ओहो, यहाँ पे भी चिड़े के साथ भी ये काम हुआ हुआ है। अरे ना बाबा, नेक्स्ट वीडियो इनकी बनाई जाएगी कि इनको कैसे ख़त्म किया जाए। इसी वजह से मैंने पिजन को अभी मेडिसिन तो यूज़ करवा रहा हूँ, लेकिन मैं अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करूँगा कि क्या चीज़ लगाएं और क्या चीज़ ना लगाएं। अरे माशाल्लाह, चप कलियारे देखें जी, चिड़े का शौक करें, चप कलियारे का शौक करें। ये देखें जी, ओहो, मच्छरों ने मेरे कबूतरों को बुरा हाल किया हुआ है। ये माशाल्लाह देखें जी, ये खूबसूरत शौक करें। आजा शहजादे, इसका बुरा हाल कर दिया मेरे कबूतरों का। कैसा खूबसूरत शौक दिखा रहा हूँ आपको। कल से इंशाल्लाह इनकी मेडिसिन स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग, वो भी आपको दिखाऊंगा। ये जैसे इनको मच्छरों ने काटा हुआ है, केयर तो बहुत कर रहा हूँ, स्प्रे करता हूँ, सब कुछ कर रहा हूँ, पर मच्छर हैं, जान छोड़ते नहीं हैं।
इतनी गर्मी है बंदा टिक नहीं पा रहा और मच्छर कहते हैं ना बाबा ना असी ते लड़ांगे बस एवो जिहा लड़ांगे कि तुसी याद करोगे असी याद ही करते हैं इन्हों पापा। ये देखें जी खूबसूरत शौक करें चप कलियारी का। डबल कलर का शौक करें माशाल्लाह। एक से बढ़कर एक नायाब परिंदा दिखा रहा हूँ आपको। ये गाइस देखें जी ऐसी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, लाइक करें ताकि आपको मज़ीद अच्छा शौक देखने को मिले। पट्ठे 5-7 पट्ठे ऐसे हैं जिनको मच्छरों ने काटा हुआ है फुल। इतनी गर्मी में बंदा नहीं रह पाता। ये मच्छर मेरे परिंदों को बहुत तंग कर रहे हैं। ये देखें गाइस भातिये का शौक करें। कमेंट्स में ज़रूर बताया करें कि शौक कैसा दिखा रहा हूँ आप सब भाइयों को। ये देखें गाइस शौक देखें। अरे ना रे ये कहाँ लग गया इस बेचारे को, मेरे छोटे से पबलू को कैसे बहुत तंग किया हुआ है इन्होंने। ये कुछ जोड़े न्यू लगाए हैं जी। ऐसे मेरे YouTube चैनल माहिर वकास शराजी पिजन को सब्सक्राइब करते रहें, लाइक करें ताकि आपको अच्छा शौक देखने को मिले। ये देखें माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत पट्ठा है। अल्लाह नज़र बद से बचाए। कलर चेक करें माशाल्लाह माशाल्लाह। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों। ये देखें चप कलियारा पट्ठा है। मेरा बहुत ही खूबसूरत पट्ठा, बहुत ही खूबसूरत नायाब पट्ठा बेचारा मच्छरों ने बहुत जलील किया इसको। इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता इसका ट्रीटमेंट हो रहा है। अल्लाह खैर करे, दुआ कीजिएगा इसके लिए कि आप ये देखें कि पट्ठा कितना खूबसूरत है।
देखें जी, बड़ा इसका ख्याल रखा है मैंने, लेकिन मच्छरों ने कहा है कि ना बाबा ना। ये देखें जी, मिलते हैं जी ऐसे ही मेरे YouTube चैनल माहिर वकास शराजी पिजन को सब्सक्राइब करते रहें, लाइक करें। मिलते हैं जी अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।